हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी लैपटॉप में जो उसका प्रोसेसर यानी कि मेन CPU होती है उसको निकाल के कैसे क्लीन करना है और अगर रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है तो उसको कैसे रिप्लेस करना है। तो दोस्तों ये डेल वास्टो 500 सीरीज़ का लैपटॉप है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी CPU को कैसे निकालना है और कैसे क्लीन करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम हीट सिंक को खोलेंगे। तो दोस्तों ये सारे स्क्रू खोलने के बाद इसको धीरे से ऊपर उठा लेंगे। तो दोस्तों ये इसका मेन प्रोसेसर है यानी कि CPU और ये इसकी VGA चिप है। तो दोस्तों लैपटॉप में क्या होता है कि जो CPU होती है यानी कि जो प्रोसेसर होता है ये ऑन बोर्ड नहीं होता, यानी कि बोर्ड पे फिक्स नहीं होता। तो इसको हम चेंज भी कर सकते हैं और रिप्लेस भी कर सकते हैं। लेकिन ये जो VGA चिप होती है ये बोर्ड के ऊपर फिक्स होती है। इसको हम ना चेंज कर सकते हैं और ना रिपेयर कर सकते हैं और ना ही रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगर हमारा CPU बाई चांस कभी ख़राब हो जाता है तो इसको हम निकाल के दूसरा CPU लगा सकते हैं। लेकिन अगर VGA चिप ख़राब हो जाती है तो फिर इसका कोई इलाज नहीं है, फिर पूरा मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ता है। तो चलिए CPU को बाहर निकालते हैं। ये आप देख रहे हैं कि ऊपर एक स्क्रू टाइप बना हुआ है। इसको किसी टेस्टर या स्क्रू ड्राइवर से ऐसे घुमाएंगे। जैसे ये टिक की आवाज़ आएगी इट मीन्स कि इसका लॉक ओपन हो गया। अब इसको हम धीरे से ऐसे उठा लेंगे। तो दोस्तों ये है इसकी CPU। अब अगर इसमें डस्ट वगैरह है तो उसको कैसे साफ़ करना है। दोस्तों क्योंकि CPU में बहुत सारी आप देखेंगे पिनें हैं, तो इसको ऐसे किसी भी ब्रश से साफ़ नहीं करना, क्योंकि इससे अगर हम इसको साफ़ करेंगे तो उसकी कोई भी एक आधी पिन अगर टेढ़ी हो गई या टूट गई तो हमारा CPU बेकार हो जाएगा और उसको भी हम यूज़ नहीं कर सकते। तो उसके लिए हमने क्या करना है, इस टाइप का एक पंप आता है जो उसको हम हाथ से हम प्रेस करते हैं तो वो यहाँ से एयर ब्लो करता है। तो इसी से साफ़ करना है कोई भी डस्ट वगैरह इस तरीके से। तो दोस्तों ये है इसकी सॉकेट, यहाँ CPU लगती है, इसको भी साफ़ करना है। लेकिन इसको हम किसी भी ब्रश से साफ़ कर सकते हैं इस तरीके से। और आप देखेंगे सॉकेट में बहुत सारे छोटे छोटे होल हैं जिनमें ये पिनें मतलब सेट होती हैं। तो उसको साफ़ करने के लिए हम ये पंप का प्रयोग कर सकते हैं। इस तरीके से उसके आसपास भी अगर कोई थोड़ी बहुत डस्ट है तो उसको ऐसे पंप से हटा देंगे। अब CPU को दोबारा लगाना है इसी को। अगर ये ओके है, अगर ये बाई चांस ख़राब है तो हम दूसरी CPU ला के भी लगा सकते हैं। तो इसको दोबारा लगाने से पहले हम देखना दोस्तों CPU के साइड में एक छोटा सा कट है, यहाँ पे वहाँ पर पिने हैं नहीं, और इसी तरह का कट आपको सॉकेट में दिखाई देगा बिल्कुल कोने में। तो ये इसको आपस में मैच करके लगाना है, यानी कि ये इस तरीके से लगेगी। तो उसको आराम से यहाँ बिठा देंगे, ये बैठ गई।
अगर आप उसको गलत तरीके से बिठाएंगे तो ये CPU ऐसे बैठेगी नहीं, आराम से बैठ गई। इसको कोई प्रेशर की ज़रूरत नहीं पड़ी, कोई दबाना नहीं पड़ा, तो हम लॉक को द्वारा लॉक कर देते हैं ऐसे। तो अब चेक करेंगे एक बार, लॉक हो गई, CPU ओपन नहीं होगी। तो इस प्रकार से हम किसी भी लैपटॉप के CPU को निकाल के उसको साफ़ करके दोबारा लगा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, आप खुद भी कर सकते हैं। इसके बाद हीट सिंक को हम दोबारा लगा देंगे। दोस्तों एक बात और आपको बता दें कि हीट सिंक लगाने से पहले अगर आप कूलिंग पेस्ट चिप के ऊपर लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।